Channel Y, a South Asian Canadian channel. Hi, this is Priyanka Chopra, and you are watching Channel Y. The biggest South Asian media group, Y Media. Y Media. Y Media has newspaper, midweek, radio, South Asian Pulse. Hi, I'm Amitabh Bachchan, and you're listening to South Asian Pulse. Hi, this is Amir Khan, and you're listening to South Asian Pulse. अब हर दिन सुने GTA का नंबर वन रेडियो स्टेशन FM 91.9 दोपहर 12 से शाम 6 बजे तक टेलीविजन यू आर वॉचिंग चैनल वाई प्राइम मिनिस्टर वेलकम इट्स अ प्लेजर टू बी बैक ऑनलाइन southasiandaily.com द बिगेस्ट साउथ एशियन मीडिया ग्रुप Y Media. This part of the program is brought to you by Midweek Newspaper, published every Tuesday. You are watching Channel Y. Y Media ग्रुप ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਬਤੌਰ ਗਰੁੱਪ ਐਡੀਟਰ Y Media ਮੈਂ ਯੁਧਿਰ ਜਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਚੈਨਲ Y ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬੈਕ ਟੂ ਸਕੂਲ ਦਿਸ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਐਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੌਪਿਕ ਰਾਈਟ ਅਕ੍ਰੋਸ ਦਾ ਗਲੋਬ ਚਾਹੇ ਅਸੀਂ ਯੂਰਪ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਓਨਟੇਰੀਓ ਗ੍ਰੇਟਰ ਟੋਰੋਂਟੋ ਏਰੀਆ ਐਵਰੀਵੇਅਰ ਦਿਸ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਅ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਿਉਂਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕਾਫੀ ਕਨਸਰਨ ਨੇ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸਕੂਲਸ ਖੁੱਲ ਗਏ ਨੇ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸਕੂਲਸ ਖੁੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਤੇ ਸਕੂਲਸ ਵਾਪਸ ਵੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਸੋ ਦੇਰ ਇਸ ਲੋਟਸ ਗੋਇੰਗ ਔਨ ਸੋ ਬੈਕ ਟੂ ਸਕੂਲ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੌਪਿਕ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਐਂਡ ਆਫ ਕੋਰਸ ਦ ਸੈਕੰਡ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੌਪਿਕ ਇਜ਼ ਇਕਨੋਮੀ ਬਿਕੋਜ਼ ਕੋਵਿਡ-19 ਇਟ ਹੈਜ਼ ਟੇਕਨ ਇਟ ਆਲ ਔਨ ਦ ਹੈਲਥ ਐਸਪੈਕਟਸ ਬਟ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਇਕਨੋਮਿਕ ਰਿਕਵਰੀ ਆ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਏਗੀ ਬਿਜ਼ਨਸਿਸ ਨੂੰ ਗਵਰਨਮੈਂਟਸ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸਪੋਰਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਕੁਝ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਈਵੈਂਟਸ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਡੇ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਅਸੀਂ Y Media ਗਰੁੱਪ ਵੱਲੋਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ MPP ਦੀਪਕ ਅਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ Y Media ਗਰੁੱਪ ਵੱਲੋਂ ਚੈਨਲ Y ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਯੁਧਵੀਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈਗਾ ਮੈਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਐਂਡ ਇਟ ਇਜ਼ ਗੁੱਡ ਟੂ ਬੀ ਬੈਕ ਇਨ ਸਟੂਡੀਓ ਆਫਟਰ ਅ ਵਾਈਲ ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫੋਰ ਇਨਵਾਈਟਿੰਗ ਮੀ ਟੂ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਸੱਚ ਐਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੌਪਿਕਸ ਰੀਲੀ ਅਪਰੀਸ਼ੀਏਟਿਡ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਵੈਲਕਮ ਦੀਪਕ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਬੈਕ ਟੂ ਸਕੂਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਦੇਅਰ ਇਜ਼ ਲੋਟ ਆਫ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀਜ਼ ਐਸ ਫਾਰ ਐਸ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਰ ਕਨਸਰਨਡ ਉਹ ਸੋਚ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਭੇਜੀਏ ਨਾ ਭੇਜੀਏ ਸੋ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਯੁਧਵੀਰ ਜੀ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਯੁਧਵੀਰ ਜੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵੈਨ ਇਟ ਕਮਸ ਟੂ ਅਵਰ ਕਿਡਸ ਚਿੰਤਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜੇ ਕੋਈ ਪੇਰੈਂਟ ਅਗਰ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਚਿੰਤਿਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਦੈਟਸ ਅ ਫਾਲਸ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਐਜ਼ ਅ ਪੇਰੈਂਟ ਈਵਨ ਦੋ ਆਮ ਅ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਬਟ ਆਮ ਆਲਸੋ ਅ ਫਾਦਰ ਫਾਦਰ ਆਫ ਅ ਡਾਟਰ ਹੂ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਗੋ ਗ੍ਰੇਡ 10 ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਕੂਲ 'ਚ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ 'ਚ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸੋ ਚਿੰਤਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਓਨੀ ਹੀ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਕਿ ਬਾਕੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਹੈ ਬਟ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਅਸ਼ੋਰ ਯੂ ਐਂਡ ਥਰੂ ਯੋਰ ਮੀਡੀਆ ਐਵਰੀਵਨ ਹੂ ਇਜ਼ ਵਾਚਿੰਗ ਅਸ ਟੂਡੇ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਟੇਕਿੰਗ ਇਟ ਲਾਈਟਲੀ ਵੀ ਆਰ ਟੇਕਿੰਗ ਇਟ ਵੈਰੀ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਮਿਨਿਸਟਰ ਲਾਚੇ ਇਜ਼ ਵਰਕਿੰਗ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮਲੀ ਹਾਰਡ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਫੂਡ ਹੈਜ਼ ਸੈਡ ਮਲਟੀਪਲ ਟਾਈਮਸ ਨੋ ਪੈਨੀ ਵਿਲ ਬੀ ਸਪੇਅਰਡ ਕੋਈ ਐਕਸਪੈਂਸ ਨਹੀਂ ਸਪੇਅਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਆਲਮੋਸਟ $913 million ਦੀ ਖਰਚਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਸੋ ਦੈਟ ਕਿ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਵੈਲਬੀਂਗ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਇਨ ਦਾ ਵੈਲਬੀਂਗ ਐਂਡ ਰਿਡਿਊਸਿੰਗ ਦਾ ਰਿਸਕ ਸੋ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਉਸਦੇ ਪੱਖੋਂ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕੁਛ ਮੈਂ ਡਿਟੇਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੀ ਪੈਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀ ਅਤੇ $25 million ਜਿਹਦੇ 'ਚੋਂ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਵਰਕਰਸ ਦਿੱਤੇ $15 million ਟੂ ਸਪੋਰਟ ਕਲਾਸਰੂਮ ਕੰਪਿਊਟਰਸ $4 million ਇਹਦੇ 'ਚੋਂ ਕਲੀਨਿੰਗ ਪ੍ਰੋਟੋਕਾਲਸ $309 million ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ $60 million ਪ੍ਰੋਕਿਊਰਿੰਗ ਮਾਸਕਸ $30 million ਟੂ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਦ ਨੰਬਰ ਆਫ ਪੀਪਲ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਹਾਇਰ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਨਵੇਂ ਈਵਨ ਜਿਹੜੇ ਵਰਚੁਅਲ ਕਲਾਸਿਸ ਹੋਣਗੀਆਂ ਉਹ ਟੀਚਰਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਪਰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਹੋਏਗਾ ਸੋ ਇਟ ਈਵਨ ਦੋ ਇਟਸ ਅ ਵਰਚੁਅਲ ਸਕੂਲ ਬਟ ਐਟ ਦ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਦ ਸਟਰਕਚਰ ਇਜ਼ ਸੇਮ ਸੋ ਇਟਸ ਨੋਟ ਕਿ ਸੁਪਰਵਿਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸੁਪਰਵਿਜ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਸਿੰਕਰੋਨਸ ਲਰਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਹੈਗੀ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਹੈਗਾ ਇਸ਼ੂ ਕਿ ਜੀ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਜਦ ਮਾਰਚ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਉਦੋਂ ਔਨਲਾਈਨ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਔਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸਿਸ ਹੋਏ ਸੀ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬੀ ਲਾਈਕ ਦੈਟ ਮੈਂ ਖੁਦ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਬਿਕੋਜ਼ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਪ੍ਰੀਟੀ ਨਿਊ ਇਨ ਦੈਟ ਵੀ ਵਰ ਜਸਟ ਐਂਟਰਡ ਇਨ ਟੂ ਦ ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਸੋ ਉਸ ਵਕਤ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਸਿੱਖਿਆ ਲਿੱਤੀ ਸਿੱਖਿਆ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਵਕਤ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਔਨਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਸਿਸ ਹੋਣਗੀਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਜ਼ ਵੀ ਆਲ ਨੋ ਕਿ ਹਰ ਦਿਨ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 300 ਮਿੰਟ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ 300 ਮਿੰਟਸ
75% ऑफ 300 मिनट्स विल बी सिंक्रोनस लर्निंग, मीन्स बच्चा कंप्यूटर के सामने बैठेगा और एक टीचर तो उन्हें देख रहा होगा, वो टीचर नु देख रहा होगा, पूछना हैगा, लर्निंग करनी हैगी है, कोई हेल्प चाहिए है, विल बी टेकन केयर ऑफ. सो दैट्स अनदर वन. $75 million जिहड़ा हैगा एडिशनल खर्चे जा रहे हैगा. 1,300 नर्सिज हायर की जा रही ने स्कूल दे विच, सो दैट कि अगर किसी भी किसी स्कूल प्रॉब्लम आती हैगी है, नर्सिज आर ऑन द स्टाफ एज ए पार्ट ऑफ द स्टाफ टू टेक केयर ऑफ दोज चिल्ड्रन. बसा की गल करिए, बसा के क्लीनिंग की प्रॉब्लम हैगी है, उन्होंने $40 million लगाया जा रहा है. इस अलावा कस्टोडियन 1,300 के करीब नवे कस्टोडियन, सो दैट क्लीनिंग स्टाफ हायर किए जा रहे हैं. सो ऑल दीज थिंग्स आर डन फॉर रीजन सो दैट वैलबींग इज़ मोर एंड रिस्क इज़ लैस. सो ऑल दीज इन्वैसटमेंट्स आर बींग डन. ए जस्ट थोड़ा जहा हिस्सा हैगा. एक बहुत वड्डी प्रॉब्लम साडे स्कूलों आम तौर पर सुनने मिलती है कि जी एयर कंडीशनिंग हैगी या एयर क्वालिटी की प्रॉब्लम हैगी है. सो उसके वास्ते $50 million इन्वेस्ट किए जा रहे हैं. हीपा फिल्टर लगाए जा रहे हैं जिथे नहीं हैगा एयर कंडीशनिंग उत्थे एयर कंडीशनिंग लगाई जा रही हैगी है. इस तो अलावा $18 million जिहड़ा हैगा इन्वेस्ट किया जा रहा है ऑनलाइन जिहड़ी लर्निंग हैगी उहदे उत्ते. सो ऑल दीज इन्वेस्टमेंट्स आर बीइंग डन विद ओनली वन एंड सिंगल मोटिव कि बच्चों नूं तकलीफ ना आए. अच्छा, दो तरह का व्यू पॉइंट आ रहा है. पहले तो धन्यवाद, तुम बड़ी डिटेल एक्सप्लेन किया सारी चीज़, लेकिन दो तरह का व्यू पॉइंट हजे भी आ रहा है. कुछ लोग कह रहे हैं कि जी ठीक है जी, बच्चों का स्कूल जाना जरूरी है, घर बैठ बैठ बच्चे परेशान हो रहे हैं, शायद उन्होंने मैंटल हैल्थ लिए भी ठीक नहीं है. लेकिन दूसरा व्यू पॉइंट यह भी आ रहा है कि वाई सो मच ऑफ अ रश, और कुछ पेरेंट्स असं देख रहे हैं वो कहें जी कि यस वी आर ऑप्टिंग फॉर दैट ऑनलाइन, कि असं ऑनलाइन रजिस्टर कर रहे हैं, असं ऑनलाइन क्लासेस लवेंगे. बट दूसरी तरफ कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि वाई सो मच ऑफ अ रश जे असी एक साल, बिकॉज कुछ लोग कह रहे हैं कि अगले साल तो आ ही जाएगी वैक्सीन, क्यों असी ऐसा करना चाहते हैं? सो गवर्नमेंट नू की एडवाइस दिता जा रहा है इस बारे? देखो जिहड़ी तुसी गल कीती हैगी वाई देर इज़ अ रश, देर इज़ एक्चुअली नो रश. अगर रश की गल करिए तो आपां जिवें पता हैगा कि ये स्कूल जिहड़े आलमोस्ट बंद मार्च दे ने. ठीक है, ये तो है नहीं भी असी स्कूल समर वेकेशन लई बंद हुए ते आपां शुरू कर लिए. एज सुन एज द स्कूल वर क्लोज्ड, प्रिपरेशन उस दिन तो ही शुरू हो गई सी. ए नहीं हैगा कि हुण सितंबर 8 नूं स्कूल खुलने तो असी सितंबर 1 नूं प्रिपरेशन शुरू की है. प्रिपरेशन एक्चुअली मार्च तो शुरू हुई हुई हैगी है कि वैन वी कम बैक, वैन वी गो बैक टू द स्कूल हाउ इट वुड लुक लाइक. दूजी गल जिवें कि तुहानूं पता हैगा कि स्कूल टैक्निकली स्पीकिंग जिहड़े लेबर डे तो अगले दिन खुलते हैं, पर एक हफ्ता ओरिएंटेशन हो रही हैगी है. सो स्कूल एक हफ्ता डिले किए जा रहे हैं और इसी करके किए जा रहे हैं ताकि एक हफ्ता जिहड़े स्कूल के टीचर्स ने, प्रिंसीपल्स ने, कस्टोडियंस ने, उन्होंने स्टाफ हैगा, उन्होंने मिल जाए टू मेक प्रिपेयर इन रियलिटी. सो हर बच्चे नू एक दिन, हफ्ते च एक दिन बुलाया जाएगा, उन्होंने दस्या जाएगा भी जिवें हैंड हाइजीन के बारे, किस तरीके ने कोहार्ट बनाना है, कित्थे बैठना है, ऑल दोज थिंग्स विल बी डन इन द फर्स्ट वीक. सो ओरिएंटेशन विल बी डन एट दी एंड. आई वुड स्टिल से कि बिकॉज ऑफ वी एज ए गवर्नमेंट ऑलसो अंडरस्टैंड कि जेडे लोग दे मन च ये हैगी है परेशानी हैगी है कि भी कई बच्चों ने इम्यूनिटी की प्रॉब्लम होंगी हैगी है, उन्होंने बहुत छेती बीमारी हो जाती हैगी है. सो वी हैव टू टेक केयर ऑफ दैम. सो बिकॉज ऑफ दैट वी आर इनवैसटिंग इन टू द ऑनलाइन. जेडे बच्चे तुहानू लगता हैगा कि नहीं कोप अप कर सकते, उन्होंने खतरा ज़्यादा हैगा, सो एब्सोल्युटली फॉर दैम दैट इज़ वाई वी आर गिविंग एन 100% फॉर एवरी ग्रेड. देर इज़ एन ऑप्शन ऑफ ऑनलाइन लर्निंग फॉर दिस वेरी रीजन. बट एट द सेम टाइम युद्धवीर जी, कई पेरेंट्स को चॉइस भी नहीं होंगी हैगी. एब्सोल्युटली तुसी जिहड़ी गल की कि मैंटल स्ट्रैस की गल की, तुसी गल की कि पीपल टू पीपल जिहड़ी अंडरस्टैंडिंग तुसी बच्चों को स्कूल भेज के ही दे सकते हैगे. पर उस तो इलावा मान लो मैं अपनी राइडिंग की गल करा, मेरे राइडिंग एक फैमिली हैगी है, देर बीन इमीग्रेटेड फॉर ऑलमोस्ट 3 years. उन्होंने 2 बच्चे ने और बोथ हसबेंड एंड वाइफ वर्क एट एयरपोर्ट. दे बीन इन कैनेडा फॉर ऑलमोस्ट 3 years बट दे डोंट हैव एनी अदर फैमिली. रादर दैन ड्रॉपिंग द किल टू द चाइल्ड केयर, दे हैव टू ड्रॉप इट, इधर इज अ चाइल्ड केयर और दे हैव टू सेंड टू द स्कूल. सो दे हैव नो चॉइस. ठीक है. सो एहो जे बड़े पेरेंट्स ने जो दोनों पेरेंट्स काम करते हैं, उन्होंने को नहीं हैगी एबिलिटी कि वो वर्क फ्रॉम होम कर सकन या फिर फ्लैक्सीबिलिटी टू पिक एंड ड्रॉप इन बिटवीन एंड स्टफ. सो उन्होंने वास्ते भी कित ना कि जरूरत बन जाती हैगी कि वो बच्चे स्कूल में भेजन. सो कंसिडरिंग एवरीथिंग अगेन एट द एंड ऑफ द डे मैं जरूर पेरेंट्स ने कहाँगा कि थोड़ा शक, थोड़ा दर्द, थोड़ी प्रॉब्लम, थोड़ी परेशानी गलत नहीं हैगी. एज ए पेरेंट आई ऑलसो हैव सिमिलर इशूज. सो अगर तुहानू किते भी लगता हैगा कि भी अगर तुसी नहीं मेंटली प्रिपेयर्ड हैगे हो तो दैट्स वाई वी हैव ऑनलाइन क्लासेस
सो दैट वी कैन टेक केयर ऑफ द किड्स. साल के चार हिस्सों में वंडिया गया है जिहड़ा साल नॉर्मली सेमेस्टर हुंदा सीगा, इस बार क्वार्टर सेमेस्टर किया गया है. सो इफ यू थिंक यू वॉन्ट टू स्टार्ट विद द ऑनलाइन यू कैन डू दैट. यू विल गैट एन अपरचुनिटी इन मिड अक्टूबर नवंबर के नवंबर के फिर अपरचुनिटी मिलेगी. बाय द टाइम होपफुली नंबरस घट जाए, बाय द टाइम यू आर मोर कॉन्फिडेंट, बाय द टाइम असी भी जी एज ए स्कूल एज ए गवर्नमेंट जे असी कोई कमी पेशी रह गई है असी वी लर्न फ्रॉम यू वी लर्न फ्रॉम दैट जी इशूज़ है वी विल डिप्लॉय मोर रिसोर्स वी विल मेक श्योर कि वो जो होल्स ने प्लग किए जा. Maybe you will feel way more comfortable than now. Maybe at that point of time, you can send your kids in learning. So that's what we are hoping ki bhi hybrid system na kathya mil ke shuru kita jaye. Aur agar koi galti hoi hai, then we will fix it. Agar theek chalda hai, then you can also change your mind at that time. चार बड़िया जिहड़ियां यूनियनज़ हैगियां ने, मैनूं पता है कि साडे एजुकेशन मिनिस्टर स्टीफन लाचे साहब भी बयान असीं सुणदे रहे हां लगातार दिखांदे रहे हां, साडे प्रीमियर डग फोर्ड साहब दे भी कुछ सख्त अल्फाज सीगे शुरू च भी सीगे हुण भी कुछ सीगे. चार यूनियनज़ जिहड़ियां दे लॉन्च्ड यू नो कंप्लेंट वर्कप्लेस सेफ्टी और ये टीचरज़ यूनियन कह रही हैं कि प्रीमियर साहब जिहड़े ने या साडी ओंटेरियो दी सरकार है उहदे ते उह सवाल खड़े कर रहे हैं कि वर्कप्लेस सेफ्टी दे बारे, इहदे ते की कहोगे? देखो जिहड़ी यूनियन की गल की हैगी तुसीं पहले तो एक गल कहांगा, मैं ये जरूर कहांगा कि वी आर स्टिल इन द प्लानिंग स्टेज, वी हैव नॉट इंप्लीमेंटेड, इट्स गोइंग टू बी इंप्लीमेंटेड फ्रॉम 8 तरीक तो इंप्लीमेंट होएगा स्कूलों में वापस, जो 8 तरीक तो पहला बच्चा एंटर करना है स्कूल के जी. बार बार एज ए गवर्नमेंट असी गल कर रहे हैं भी तुसीं वर्कप्लेस सेफ्टी की गल कर रहे हो, पर तुसीं तां हले गए ही नहीं वर्कप्लेस च. ठीक है, वर्कप्लेस सेफ्टी युद्धवीर जी तुहाडे इस ऑफिस दे विच असी आके मैं कहा कि इहदे च इह प्रॉब्लम हैगी है या कोई इशू हैगा, पर वो तो तद है ना जब मैं आवांगा, स्कूल से तो असी गए ही नहीं. आई थिंक किते ना किते यह जिहड़ा यूनियनस जिहड़ा कह रहे ने मे बी दे लुकिंग एट द प्लानिंग डॉक्यूमेंट, देर लुकिंग एट दिस, दे बिलीव कि मोर नीड टू बी डन. आई थिंक दिस इज अ क्लीयर केस दैट वी ऑल नीड टू वर्क टूगैदर. उही वो कह रहे हैं कि जिहड़ा तुहाडी रीसेंटली तुसी रिलीज़ किया ना जी, जिहड़ा तुसी प्लेटफॉर्म रिलीज़ किया है कि ठीक है इस तरह होएगा, वो कहते जी उहदे तो ही वो पिक करके कह रहे हैं कि दिस इज नॉट सफिशियंट. फिर वो कह रहे हैं कि क्लास साइज तो पहले की दिक्कत सी हुण होर ज़्यादा दिक्कत होगी, वो सारिया चीज़ा सुन के जो प्लैनस ओंटेरियो सरकार ने दिते ने उहदे ते क्वेश्चन कर रहे, प्लीज़. बिल्कुल, मैं अगेन थ्रू यू आई वॉन्ट टू से टू द पेरेंट्स, क्योंकि साडे स्टेक होल्डर पेरेंट्स ने स्टूडेंट्स ने जे कोई टीचर सुन रहे देख रहे हैं उन्होंने भी मैं ही कहाँगा कि दिस इज़ द टाइम, दैट्स द टाइम एंड वी नीड टू ऑल कम टूगैदर वर्क टूगैदर. और जिहड़ी इह प्लैन भी हैगा इन कलैबोरेशन विद जिहड़ा डॉक्टर्स ना बनाया गया हैगा, सी किड्स की मशवरे ना बनाया गया हैगा. अगेन देर इज़ अ पॉसिबिलिटी, देर इज़ ऑलवेज अ प्रोबेबिलिटी टू इंप्रूव ऑन, एंड एब्सोल्युटली वी आर विलिंग टू इंप्रूव ऑन इट. एंड ओनली थिंग आई वॉन्ट टू से इट, दिस इज़ द टाइम विच वी हैव सीन इट, असी ऑलरेडी बड़े चंगे रिजल्ट मिले हैं सानू वैन वी ऑल वर्क टूगैदर, वी कलैबोरेट विद ईच अदर, वी अंडरस्टैंड, वी सैक्रीफाइज ऑल्सो मैनी टाइम यू नो, एंड वैन वी वर्क विद द डिसिप्लिन विद द सैक्रीफाइस वी गैट गुड रिजल्ट. सो होपफुली यही मैं कहाँगा कि यूनियंस एंड द टीचर्स एंड द पेरेंट्स ऑल विल कम टूगैदर वर्क टूगैदर एंड पॉसिबली वी विल हैव अ गुड रिजल्ट. ठीक है जी, समय हो गया एक बहुत ही छोटी जी ब्रेक का, इतने असं लैन जा रहे हैं एक बहुत ही छोटी जी ब्रेक. ब्रेक तो बाद साड़ी गलबात MPP दीपक आनंद साहब के इसी तरह ही जारी रहेगी, तुम देखते रहो चैनल वाई. यू आर वॉचिंग चैनल वाई, चैनल वाई, अ साउथ एशियन कनेडियन चैनल.